गंजी चुड़ैल जंगल से उड़ते हुए हेमा की घर की तरफ आती है और उसके घर का आगे उतर जाती है। घर के अंदर जाने पर उसे घर में कोई दिखाई नहीं देता। इधर उधर ढूंढने पर थोड़ी दूरी पर एक पेड़ के पीछे उसे बिरजू दिखाई देता है। बिरजू देखता है कि गंजी चुड़ैल अचानक घर के सामने से गायब हो जाती है। वो उसे इधर उधर ढूंढ रहा था, तभी गंजी चुड़ैल उसके आगे अचानक आ जाती है। उसे देखते ही बिरजू उस पर एक बोतल का पानी फेंकने वाला था, लेकिन तभी गंजी चुड़ैल उसका गला पकड़ लेती है। बोतल जमीन पर गिर जाती है। तब तक चुड़ैल उसे नीचे गिराकर हेमा का पता पूछने लगती है। अचानक हेमा वहां आकर बोतल उठा लेती है और बोतल गंजी चुड़ैल की तरफ फेंकती है, लेकिन गंजी चुड़ैल बिरजू का खून पीने नीचे झुकती है और बोतल के वार से बच जाती है।